अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। तो आ गए हैं एक न्यू ऑडियो के साथ। तो इस ऑडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं कि माइक में जो प्रॉब्लम होते हैं उसको कैसे सॉल्व करते हैं। कि उसमें ज़्यादा शोर आते हैं ना, थोड़ा थोड़ा ज़ूर करके थोड़ा शोर आते हैं, उसको हम कैसे ठीक करते हैं उसके बारे में बताने जा रहे हैं। ये बाइक मैंने लिया था, कल परसों लिया था, 1200 का। इसमें थोड़ा शोर आ रहा है। मैं आपको अभी दिखा देता हूँ शोर होकर लगा के, फिर आप देखें, फिर मैं आपको बनाने के बाद भी दिखाता हूँ कि ठीक हुआ कि नहीं हुआ है। अभी मैं चेंज करता हूँ, फिर आपको दिखा देता हूँ। तो फिर आप जो सुन रहे हैं वो इस माइक से बोल रहा हूँ मैं, आप देख सकते हैं। हेलो। इसमें थोड़ा शोर आ रहे हैं, आप लोगों को भी पता चल रहा होगा। हम अभी इसको खोलेंगे, फिर आपको बता देंगे कि इसका प्रॉब्लम क्या है। अभी हम इसको खोलेंगे, फिर आप लोगों को बताएंगे इसके प्रॉब्लम क्या है। तो फिर हम पहले इसको इसको थोड़ा दबाना है, आपको दिख रहा होगा। इसको दबाना है, दबाने के बाद आपने ऐसे इसको खोलना है। खोलने के बाद इसको भी खोलो। इसके बाद ऊपर वाला जो हिस्सा है ना, उसको थोड़ा जोर लगाने की ज़रूरत नहीं है, थोड़ा इसको खोलना है। खोलने के बाद अंदर जो माइक है ना, उसको बाहर निकालना है। बाहर निकालने के बाद आप इधर देख सकते हैं, इधर ये एक दूसरे के साथ जुड़ा हुआ है, इसलिए शोर आ रहा है। हमें इसको एक दूसरे से अलग करना है। अभी अलग करने के बाद आप देख सकते हैं इसमें शोर नहीं आएगा। मैं अभी इसको अलग कर लेता हूँ, फिर आपको दिखा भी देता हूँ। इधर भी दाग हो सकते हैं, आप इधर भी थोड़ा हाथ लगा के साफ कर ले। साफ करने के बाद मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देख सकते हैं पूरी तरह से एक दूसरे से अलग हो चुका है। ये आप देख सकते हैं। ये आप देख सकते हैं पूरी तरह से खुल गया है। मैं अभी इसको आपको मोबाइल में लगा के दिखा देता हूँ आवाज़ किस तरह है। उससे पहले जो शोर आते हैं ना, वो तो अभी नहीं आएगा। ये देख सकते हैं आपको। अब मैं इसी माइक से बोल रहा हूँ कि शोर आ नहीं आ रहा है, आप खुद बताएं। अभी तो इधर ये वगैरह नहीं लगाया हुआ है ना, इसलिए थोड़ा शोर तो आ रहा होगा, फिर भी इतना ज़्यादा नहीं आएगा पहले जैसा। फिर हमको फिर करते हैं, फिर करने के बाद आपको दिखा देते हैं। इसको हम फिट कर रहे हैं। ये हो गया फिट। ऊपर से हम ये भी लगा देते हैं। लगाने के बाद ये बाद में अभी लगा देते हैं। अभी हम आपको सुना देते हैं इस माइक की आवाज़। इस माइक से शोर आ रही है नहीं आ रहा है, आप लोग खुद बता दें। ये हो गया माइक सेट। आप खुद बता सकते हैं कि माइक में शोर आ रहा है नहीं आ रहा है। तो आज के लिए इतना ही। मिलते हैं एक और न्यू वीडियो में। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।